हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू आवर चैनल्स एक के व्लॉग। और आज हम खाने वाले हैं पानी पूरी। ये तो चलिए स्टार्ट करते हैं, और वो भी इनके साथ। हाय। ठीक है, तो चलो फिर स्टार्ट करते हैं। ओके। और दूसरी चीज़ पनिशमेंट भी देगी ये। चलिए देखते हैं। ये जीत गई, मेरा एक रह गया। अब इनको एक क्या दो। अब इनको मिलेगा और ये मुझे देंगी पनिशमेंट। वो भी पीना चाहिए कि नहीं पीना चाहिए, सही से बताना। विनेगर शॉट। यू पी लो। आप बोलो तो नहीं पीते, पीना पड़ेगा। चलिए पीते हैं। पी जाओ पी जाओ पी। ये तो ये है फर्स्ट राउंड के विजेता। और ये रहा सेकंड राउंड। ठीक है, तो अब देखते हैं मैं जीत पाती हूँ या नहीं।
मेरा फोन बज रहा है, तुम मत खाओ। मत खाओ, तुम्हारा फोन बज रहा है। मेरा फोन बज रहा है, फोन मत खाओ। जीत गए। फिर से हरा दिया। ऐसा होता है क्या कहीं? फिर से हार गए और फिर से पीना पड़ेगा ये सोया शॉर्ट्स। सोया। आपको अच्छा लगता है? पता नहीं, मुझे अच्छा लगता है कि नहीं लगता वो तो पीने के बाद पता चलेगा। तो चलिए, मैंने तो फिलहाल सोया सॉस पी लिया, आप गलती से भी मत पीजिएगा, बहुत बहुत ही बेकार है टेस्ट के मामले में। और हम फाइनल फर्स्ट भी हार चुके हैं, आपको पता ही है। सेकंड भी हार ही चुके हैं हम, और बचा थर्ड राउंड। लेकिन अब ये नहीं जीतेगी, मैं जीतूंगी, है ना? ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं वापस से थर्ड राउंड। तो वेलकम थर्ड राउंड। और 2 राउंडों में तो मेरी हालत बुरी हो ही चुकी है। तीसरे राउंड में क्या होगा देखते हैं। वैसे आप कोशिश करना मैं जीत जाऊँ। चलें फिर स्टार्ट करें। आप कोशिश करना मैं जीत जाऊँ। कोई बात नहीं, मैं ही कोशिश कर लूँगी मैं जीत जाऊँ। तो चलिए, हमने अपना पहला गोलगप्पा ले लिया है, ठीक है। और अब हम इसे
ये कौन जीता? निशा जीत गए। हम थर्ड राउंड भी जीत गए। और मेरा अभी तक मुंह में ही है। खा तो लिया था लेकिन मुंह में तो था ना, इसलिए। अब पनिशमेंट की बारी। फिर से पनिशमेंट। चिली शॉट। गाइस आप मुझे बताइए, मेरे साथ अच्छा नहीं हो रहा है। तो चलिए, मेरी पनिशमेंट थर्ड चिली शॉट। चिली शॉट्स, और मैं इसे पी लेती हूँ। आई होप शायद फिर किसी चैलेंज में मैं जीत पाऊँ। तो इसे फिनिश कर लेते हैं। तो गाइज, अगर हमारी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़, बाकी तो आप आगे समझदार हैं ही हैं, जानते ही हैं। तो फिर नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं और फिर देखते हैं कि कौन बेस्ट परफॉर्म करता है। वैसे आपको कौन अच्छा लगा, आप मुझे बताइएगा। तो बाय।